शहर असली डर को महसूस करेगा। आज देखते तू लोग लाया है। तूने लोगों को दर्द दिया और तेरे दर्द तेरी वजह से। हल्क को बस एक चीज आती है, हल्क सबसे ताकत तेरे बस की नहीं। हल्क नहीं रुकेगा, तू हमेशा से कमजोर था, रहेगा। हल्क लोगों को बचाता है, हल्क जीत गया। अब और किसी को नुकसान नहीं होगा। शहर सुरक्षित, हल्क जा रहा।